सो है गाइज एंड वेलकम टू ट्रांजिट टेक। तो आज की इस वीडियो में हम बोट का स्टोन 170 का अनबॉक्सिंग एंड रिव्यू करने वाले हैं, जो कि अपने प्राइस पॉइंट में एक बहुत ही अच्छा पोर्टेबल वायरलेस स्पीकर है। तो चलिए इस वीडियो में आगे बढ़ते हैं। तो बॉक्स के ऊपर आपको बोट का ब्रांडिंग देखने को मिल जाती है। उसके नीचे पोर्टेबल येट पावरफुल लिखा हुआ है और इस बॉक्स पे लेफ्ट साइड पे नीचे इन्होंने तो अपनी ही एडवर्टाइजमेंट की रखी है। मतलब ये लिखा हुआ है कि ऐसे दो स्पीकर लेने से आप इन्हें आपस में कनेक्ट कर सकते और इन दो सेपरेट चैनल्स की तरह इनसे स्टेरियो साउंड आउटपुट पा सकेंगे। तो पैकेजिंग कंटेंट्स के अंदर आपको स्टोन 170 स्पीकर, यूजर मैनुअल, माइक्रो स्पीक केबल एंड ऑक्स केबल देखने को मिलता है और ये वाला यूनिट चारकोल ब्लैक कलर में आता है। तो बॉक्स पे ये मेंशन हुआ है कि इसके साथ आपको 1800 mAh की लिथियम आयन बैटरी देखने को मिल जाती है, जो कि आपको तकरीबन 6 आवर्स की प्लेबैक टाइम दे सकता है। और इसमें आपको ब्लूटूथ 4.2 देखने को मिल जाता है। फैब्रिक का कोटिंग भी देखने को मिल जाती है। बॉक्स में लिखा हुआ है लाइट वेट, बट ये एक्चुअल में इतना ज्यादा लाइट वेट नहीं है। तो म्यूजिक प्ले करने के लिए आप ऑक्स, एसडी कार्ड या फिर ब्लूटूथ का भी यूज कर सकते हैं। इसमें आपको 4 इंटीग्रेटेड कंट्रोल बटन्स देखने को मिल जाती है, जिससे कि आप वॉल्यूम से लेके कॉल रिसीव या फिर डिक्लाइन करना या फिर कॉल आने पे आप अपने फोन पे भी स्विच कर सकते हैं। फोन के ईयरपीस से भी बात कर सकते हैं। इसमें और एक जो खास बात है कि ये जो स्पीकर है ये IP6 स्वीट एंड वाटर रेजिस्टेंट है और अगर आप ऐसे दो स्पीकर्स को लेते हैं उन्हें आपस में कनेक्ट करके स्टेरियो एक्सपीरियंस पा सकते हैं। तो अभी हम सील को ब्रेक करते हैं और इस बॉक्स को ओपन करते हैं। तो बॉक्स को ओपन करते हुए आपको सबसे पहले स्पीकर देखने को मिल जाएगा। उसके साइड में एक और कंपार्टमेंट दिया हुआ है। तो अभी हम स्पीकर को साइड में रखते हैं और क्या क्या हमें बॉक्स कंटेंट्स मिलते हैं देखते हैं। तो यहाँ पे आपको USB टू माइक्रो USB केबल मिल जाती है चार्जिंग के लिए और उसके साथ ही आपको ऑक्स केबल मिल जाती है, जिसे यूज करके आप सिर्फ अपने फोन ही नहीं किसी भी डिवाइस से इससे साउंड इनपुट दे सकते हैं। और स्पॉन्स के नीचे आपको यूजर मैनुअल और बोट का जो एडवर्टाइजमेंट के लिए उसके प्रोडक्ट्स का जो फोटो देता है उसे भी दिया गया है। लैक्मे विक CSK वगैरह लिख के पता नहीं क्या क्या उसमें लिखा गया है। तो इसके साथ आपको 1 ईयर की लिमिटेड वारंटी मिल जाती है, जो कि बोट अपने तरफ से देता है। इसे क्लेम करने के लिए भी यहाँ पे आपको फोन नंबर एंड ईमेल एड्रेस दिया गया है, जहाँ से आप वारंटी क्लेम कर सकते हैं। तो अभी हम मेन स्पीकर पे आते हैं। तो ये जो स्पीकर है बोट स्टोन 170, ये अपने नाम को जस्टिफाई करते हुए एक स्टोन टाइप का बहुत ही सॉलिड टाइप की बिल्ड क्वालिटी के साथ आता है और इसके आगे आपको बोट का ब्रांडिंग भी मिल जाएगी और ऊपर की ओर आपको फैब्रिक से बने हुए यूनिवर्सल कंट्रोल बटन, वॉल्यूम अप एंड डाउन के स्विच और एक मोड चेंजिंग स्विच भी मिल जाती है, जिसे अगर आप ऐसे दो स्पीकर्स को एक साथ कनेक्ट करते टाइम भी यूज कर सकते हैं। इसे लॉन्ग प्रेस करने से वो आपस में कनेक्टेड हो जाएंगे। और इसके ऊपर आपको माइक का होल भी मिल जाता है और इस माइक का जो साउंड क्वालिटी है वो भी काफी सही है। इसे पीछे आपको एक होल्ड करने के लिए या फिर कहीं पे हैंग करने के लिए एक स्ट्रैप टाइप का मिल जाता है, जिसे कि आप रिमूव भी कर सकते हैं और अगर चाहे तो अपना कीचेन वगैरह यहाँ पे लगा सकते हैं। और उसके नीचे आपको कुछ स्लॉट्स मिल जाते हैं, जिन पे कि आपको एक रबर का कैप भी दिया हुआ मिल जाएगा। तो ये जो रबर का कैप है ये भी बहुत टाइट है और इसमें आपको थ्रेड टाइप की सिस्टम मिल जाएगी, जो कि आपको जो 3 स्लॉट्स मिलते हैं यहाँ पे 3.5 mm का स्लॉट, चार्जिंग के लिए माइक्रो USB स्लॉट और एक TF कार्ड स्लॉट को ये वाटर स्प्लैशेस से सेव कर सकता है। तो इसके ऊपर की ओर आपको एक LED इंडिकेटर लाइट भी मिल जाती है, जो कि अगर ब्लू कलर में ब्लिंक करता है तो आप ये जान लीजिए ये स्पीकर अभी तक कोई भी डिवाइस से कनेक्टेड नहीं है। जब आप इसे कनेक्ट करके प्ले कर रहे होते हैं या फिर जब ये कनेक्टेड होता है तो ये जो लाइट है ये धीरे धीरे ब्लिंक करता है और चार्जिंग के टाइम में रेड हो जाता है और अगर आप चार्जिंग के टाइम पे इसे यूज कर रहे होते हैं तो ये पिंक कलर पे शिफ्ट हो जाता है और उस टाइम भी रेड कलर ब्लिंक होता है। तो अभी हम इसका साउंड क्वालिटी टेस्ट करते हैं।
तो इसमें ये मेंशन किया गया कि ये इसका साउंड आउटपुट 5 वाट्स का है, बट मुझे जो एक्सपीरियंस हुआ है कि 5 वाट से भी ज्यादा का आउटपुट निकालता है, फिर इसके छोटे साइज की वजह से इसका जो साउंड आउटपुट है वो हमें ज्यादा लगता है। तो इसका जो फ्रीक्वेंसी रेस्पॉन्स है वो 120 हर्ट्ज से लेकर 16 किलो हर्ट्ज तक की है। मतलब जो 200 हर्ट्ज से नीचे की बेस होती है, मतलब डीप बेस, वो भी आपको इससे काफी अच्छे तरीके से सुनाई देने वाली है। और मैंने भी ये एक्सपीरियंस किया, अगर आप इसे जो साउंड इनपुट दे रहे होते हैं, अगर वहाँ पे आप डीप बेस को भी बहुत ही ज्यादा इंक्रीज कर दें, तब भी इतने आसानी से डिस्टोर्ट नहीं होता है। कंपनी क्लेम के मुताबिक 80% से ज्यादा वॉल्यूम पे जो साउंड डिस्टोर्शन होता है वो अंडर 10% है। बट अगर आप इसे ज्यादा इक्वलाइज कर देते हैं, जैसे कि क्लैरिटी ज्यादा बढ़ा देते हैं, यानी कि ट्रेबल या फिर बेस भी अगर बहुत ही ज्यादा बढ़ा देते हैं, तो इसमें आपको थोड़ी बहुत डिस्टोर्शन भी सुनने को मिल जाती है। बट वो इतना ज्यादा नोटिसेबल नहीं है, क्योंकि इसका जो साइज है, इस साइज में ऐसे डीप बेस प्रोड्यूस करने वाले जो स्पीकर्स होते हैं वो बहुत कम होते हैं। अगर आप कहीं पे ट्रैवल करें तो इसे अपने साथ ले सकते हैं। ये एक रगेड टाइप का स्पीकर है और इसके साथ आपको 1800 mAh बड़ी बैटरी भी मिल जाती है, जो कि आपको अप टू 6 आवर्स का बैटरी बैकअप देने वाला है। और साथ ही साथ आपको IP6 का वाटर रेजिस्टेंस मिल जाती है, जो कि इसे वाटर डैमेज से थोड़ी बहुत बचा के रखने वाला है। बट ध्यान देने वाली बात यह है कि वाटर रेजिस्टेंट है, वाटर प्रूफ नहीं। तो आप ये मत कीजिए कि इसे आप डायरेक्टली ऐसे लेके पानी के अंदर डूबो मत दीजिएगा। तो इसे अगर आप फुल चार्ज करते हैं तो तकरीबन 2.5 घंटे के अराउंड ये चार्ज हो जाता है। बट जनरली अगर आप 10 to 20% के अराउंड पे अगर चार्ज में लगाते हैं तो 2 घंटे में ये कम्प्लीटली चार्ज हो जाता है। तो बेस इसमें बहुत ही जबरदस्त है और जो वोकल्स होते हैं या कहे तो मीड्स होते हैं वो भी काफी क्रिस्टल क्लियर क्वालिटी में आपको सुनाई देते हैं। बट इसमें जो आपको ट्रेबल मिलता है वो और भी इम्प्रूव हो सकता था। बट इसमें जो मेन चीज है जिसके लिए मैं आपको रेकमेंड करने वाला हूँ वो है इसका साउंड क्वालिटी। वाकई में इसका जो साउंड क्वालिटी है 1000 के अराउंड ये बहुत ही माइंड ब्लोइंग आउटपुट प्रोड्यूस करता है। इसके साइज के हिसाब से भी ये बहुत अच्छा है। तो ये नॉर्मल डेज पे अमेजोन पे अराउंड 12 to 1300 रुपीज में अवेलेबल होता है, बट अब ये करीब 1000 में मिल रहा है। तो अगर आप इसे परचेस करने में इंटरेस्टेड हैं तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक को आप चेक कर सकते हैं। अगर आप चाहे तो इसे परचेस भी कर सकते हैं। मैंने इसमें से कोई ऐसे खास कॉन्स नोटिस नहीं किया है, बट फिर भी इसके जो बटन है ये बहुत ही हार्ड होते हैं। मतलब काफी अंदर तक वो जो फैब्रिक का मटेरियल है उसे दबाने के बाद जाके इसके बटन प्रेस होते हैं। तो ये एक मुझे बुरी चीज लगी और अगर आप चाहे तो इसके ऊपर अपने फोन को भी रख सकते हैं। सो आई होप की वीडियो आपको पसंद आए। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब। आपसे मुलाकात होगी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय।